जब एसी इंस्टॉलेशन का रेट पहले बताने के बाद भी कस्टमर पैसे कम दे। कीजिएगा, ये ठीक नहीं हो रहा सर, आप गलत कर रहे हैं सर। मैं गलत नहीं कर रहा हूँ, ये मत करो आप। देखिए मैं खुल के बोल रहा हूँ सर, सॉरी क्षमा चाह, लेकिन आप गलत कर रहे हैं सर, ये नहीं होने दूंगा मैं। जब एसी इंस्टॉलेशन का रेट पहले बताने के बाद भी कस्टमर पैसे कम दे। कीजिएगा, ये ठीक नहीं हो रहा सर, आप गलत कर रहे हैं सर। मैं गलत नहीं कर रहा हूँ, ये मत करो आप। देखिए मैं खुल के बोल रहा हूँ सर, सॉरी क्षमा चाह, लेकिन आप गलत कर रहे हैं सर, ये नहीं होने दूंगा मैं।